ये क्या प्यारे बच्चों, ये देखो, ये जॉन डियर ट्रैक्टर यहाँ पे क्या कर रहा है। ये ऊपर इसके टायर हो गए हैं दो, देखो ये क्या हो गया है प्यारे बच्चों। ये देखो एक और ट्रैक्टर, ये भी ऐसे हो गया है। ये देखो महिंद्रा ट्रैक्टर, ये भी ऊपर हो गया है। अजीत महिंद्रा टॉय ट्रैक्टर, ये देखो जॉन डियर, ये भी ऐसे हो गया है। ये देखो आयशर ट्रैक्टर, ये कैसे हो गए, ऐसे पहिए इनके ऊपर हो गए प्यारे बच्चों। ये देखो इनकी ट्रॉलियां कहाँ पर हैं, चलो देखते हैं इनकी ट्रॉलियां कहाँ पर हैं। ये देखो एक और ट्रॉली ये गई, ये देखो एक और ट्रॉली ये गई, ये देखो एक और ट्रॉली ये गई, ये देखो ये सारी ट्रॉलियां तो बिल्कुल सुरक्षित खड़ी हैं। ये ट्रैक्टर ऐसे कैसे हो गए हैं, ये ऊपर इनके पहिए हो गए हैं आगे वाले। चलो देखते हैं, इनकी मदद करनी पड़ेगी। चलो कोई बात नहीं, अब इनकी मदद तो हमको ही करनी पड़ेगी जी। चलो पहले आप आ जाओ, ये देखो आ जाओ। ओ धीरे धीरे निकाल लिया, आ जाओ आ जाओ आ जाओ, यहाँ पे आके खड़े हो जाओ। चलो तुम्हारी ट्रॉली को इसमें जोड़ देंगे। वाह, ये देखो ट्रॉली जोड़ दी और इस फावले से तुम्हारी मिट्टी भर देंगे। यहाँ पे आ जाओ और इससे मिट्टी भर देंगे। वाह, ये देखो, वाह वाह, बहुत बढ़िया। ये देखो ले जाओ, बहुत बढ़िया। चलो अब तुम्हारा नंबर आ गया, तुम आ जाओ नीचे, आ जाओ। वाह, बहुत बढ़िया। चलो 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 चलो, यहाँ पे आके खड़े हो जाओ, तुम्हारी ट्रॉली सी में जोड़ देते हैं। वाह, बहुत बढ़िया। चलो चलो चलो, इसमें से तुम्हारी मिट्टी भर देते हैं ट्रॉली में। वाह, क्या बात है, वाह, बहुत बढ़िया। वाह, चलो ट्रैक्टर ले जाओ, वाह ले जाओ। चलो अब तुम्हारा नंबर आ गया, कोई बात नहीं, आ जाओ नीचे। आओ, चलो यहाँ पे आके खड़े हो जाओ, बहुत बढ़िया। देखो ये फावला रखा है तुम्हारा, ये मिट्टी भर देते हैं इसमें। वाह, क्या बात है, क्या बात है। वाह, ले जाओ। वाह, बहुत बढ़िया। चलो अब आपका नंबर आ गया, आप भी आ जाओ नीचे उतर के। बहुत बढ़िया, यहाँ पे आके खड़े हो जाओ, ये ट्रॉली तुम्हारी इसी में जोड़ देते हैं। वाह, चलो ये गया तुम्हारा फावला, आ जाओ इसी फावले से भर दो मिट्टी। वाह, क्या बात है, वाह। चलो बहुत बढ़िया, ले जाओ ट्रैक्टर ले जाओ। वाह, बहुत बढ़िया। बाय बाय बच्चों, अगली वीडियो में मिलेंगे। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो।